लड़की जात बड़ी बेवफा होती है दोस्तों, होती है या नहीं? कहती है कि मैं तुम्हारे लिए जान दे दूंगी, मैं तुम्हारे लिए मर जाऊंगी, मैं तुम्हारे लिए ये कर दूंगी वो कर दूंगी, और जैसे ही कोई पैसे वाला मिलता है छोड़कर चली जाती है। तू तो कहती थी कि मैं जान भी दे दूं,